Welcome to the session of Juridics. Yes, we have completed the majority portions of the fundamental concepts of Civil Procedure Code. On the last lecture, we have dealt with summons, one of the fundamental concepts in Civil Procedure Code, because without summon, a case cannot be initiated, right? So today's discussion is all about summoning and attendance of witness. So, summoning and attendance of witness. This is all about Order 16. So, Order 16 is all about summoning and attendance of witness See, before starting with the order and rule of order, before starting with this order and also with the specific rules which has been mentioned under Order 16, it is important to mention where the object of Order 16 actually suffices. At what stage this summoning and attendance of witness is found to be an important stage in the entire process of litigation. See, after the plaint has been presented, my lecture is now very important. Try to understand what I am saying. After the plaint has been presented by the plaintiff and the written statement by the defendant, and then after the issues are framed by the court, a stage is reached when the parties to the suit, that is the plaintiff and the defendant, are in a position to know what facts and what documents should be proved by them. Iska matlab kya hai? Iska matlab yehi hai. Jab plaint file ho gaya plaintiff se, defendant written statement file kar diya, uske baad plaint aur written statement ko दोनों को बैलेंस करके जज जब एक इश्यू फ्रेम करता है, व्हाट इज द एक्चुअल डिस्प्यूट बिटवीन द पार्टीज, व्हेन द जज ट्राइज टू डिटरमाइन व्हाट इज द रियल कंट्रोवर्सी बिटवीन द पार्टीज, देन कम्स द इंपॉर्टेंट स्टेज, दैट इज द पार्टीज आर नाउ इन अ पोजिशन टू नो व्हाट फैक्ट्स एंड व्हाट डॉक्यूमेंट्स दे हैव टू प्रूव. जैसे प्लेंट में जो एलिगेशंस दिया है प्लेंटिफ ने बाय मटेरियल फैक्ट्स एंड प्रोपोजिशन व्हिच हैज बीन एलेज्ड बाय द प्लेंटिफ, दैट हैज टू बी प्रूव्ड नाउ. सिमिलरली इन केस ऑफ द डिफेंडेंट, व्हेन द डिफेंडेंट इज डिनाइंग द फैक्ट ऑफ द एलिगेशंस व्हिच हैज बीन मेड बाय द प्लेंटिफ, in that case the defendant should deny those facts by means of the evidence. Now what is the need of this witness here in this particular case? What is the need of witness? See, witness can help in the evidence stage. Witness can help the court to narrow down the dispute. Witness can help to solve the real controversy between the parties. So, a witness plays a very important role as a evidence in a judicial proceeding. Or ye witness ko either parties may call by filing an application under this Order 16 for supporting his or her claim. तो बात यही आता है, अभी मैटर जब ट्रायल में आएगा, जब ट्रायल शुरू होगा, इसका मतलब अभी एविडेंस का स्टेज आ गया.
जब भी एविडेंस आता है तो एविडेंस तो ऐसे भी होता है, अपार्ट फ्रॉम दिस डॉक्यूमेंट्स एंड अदर कॉपीज देयर मे बी विटनेस एंड व्हिच मे बी कंसिडर्ड टू बी अ लाइव विटनेस, जो मेरे लिए कोर्ट में आके गवाही देगा। सो ये गवाही देने के लिए कोर्ट से मुझे एक एप्लीकेशन देना पड़ेगा एंड द कोर्ट विल इश्यू समन फॉर दैट द पार्टीज हैव टू गिव सैटिस्फैक्टरी रीजन एंड ग्राउंड्स व्हाई सच एंड सच पर्सन बी कॉल्ड बिफोर द कोर्ट एज अ विटनेस। क्यों उसको विटनेस बोल के पार्टीज बुलाना चाह रही है, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड कॉलिंग दोस विटनेस। सो दीज आर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। सो फॉर दिस पर्पस एनी पार्टी टू द सूट मे अप्लाई टू द कोर्ट फॉर समन टू पर्संस हुम ही प्रपोजेस टू कॉल एज हिज विटनेस। तो कौन सा प्रोविजन है? प्रोविजन है सेक्शन 30 टू 32 एंड ऑर्डर 16 टू 18 contains necessary provisions for summoning attending kindly close the door for summoning attend and examination of witness। तो बात यही है, सेक्शन 30 से 32 एंड ऑर्डर 16 to 18 दिस विल ऑल कंटेन्स द इंपॉर्टेंट प्रोविजंस फॉर समनिंग फॉर अटेंडिंग एंड एग्जामिनिंग द विटनेस सो द सोल ऑब्जेक्ट बिहाइंड कॉलिंग ऑफ विटनेस इज दैट आइदर पार्टी कैन सपोर्ट हिज क्लेम बाय मीन्स ऑफ विटनेस एंड दिस विल अल्टीमेटली हेल्प द कोर्ट टू ड्रॉ अ कंक्लूशन। यस, एन इंपॉर्टेंट फैक्ट लाइज व्हेनेवर एनी पार्टी wants or desires to call any witness for supporting his claim, that person should give a satisfactory reason for summoning such person. The court will not allow that. Obviously, the other side or the opponent party should also have the reasonable opportunity to know that to know that such and such person being called. Suppose, take an example, if the plaintiff is calling Mr. A, Mr. B as a witness, so the defendant should also know the fact that Mr. A and B has been called by the plaintiff by means of filing an application under order 16. तो एक तो summons उसके पास भी जाएगा और defendant को भी एक notice देना पड़ेगा, क्योंकि defendant को भी तैयार करना है कि जो मिस्टर ए एंड बी जो स्टेटमेंट्स या डिपोजिशन कोर्ट के सामने करेगा, एट द टाइम ऑफ क्रॉस एग्जामिनेशन द डिफेंडेंट कैन क्रॉस एग्जामिन दोस विटनेस दैट इज मिस्टर ए एंड बी। तो इट इज फॉर द रीजन दैट डिफेंडेंट कैन मीट द केस, द डिफेंडेंट कैन लिटिगेट द केस, द डिफेंडेंट शैल हैव द अपॉर्चुनिटी टू क्रॉस एग्जामिन। तो पहले जब प्लेंटिफ का साइड से प्लेंटिफ का विटनेस और डिफेंडेंट का साइड से डिफेंडेंट का विटनेस जो एविडेंस दे रहा है वो तो चीफ एग्जामिनेशन है, बट जब क्रॉस एग्जामिनेशन होता है इसका विटनेस ये क्रॉस एग्जामिन करेगा और इसका विटनेस ये क्रॉस एग्जामिन करेगा,
तभी खेल का मेन इंपॉर्टेंस आता है। कोर्ट का क्रॉस एग्जामिनेशन में केस एक्चुअली सॉल्व होता है, कौन गवाही दे रहा था झूठा, क्या गवाही सच्चा दे रहा था, तो ये क्रॉस एग्जामिनेशन में भी आपको मिलेगा वेदर सच सच थिंग इज राइट और नॉट। ओके, सो जस्ट अ सेकेंड, यस, सो द मेन पर्पस ऑफ दिस ऑर्डर 16 इज एक्चुअली फाइनली द कोर्ट कैन रिजोल्व द डिस्प्यूट, नथिंग मोर देन दैट, नथिंग मोर देन दैट। जितना विटनेस आएगा, जितना क्लेम को सपोर्ट करेगा, जितना डिफेंस को सपोर्ट करेगा, उसके हिसाब से क्रॉस एग्जामिनेशन भी जल्दी होगा। चीफ भी, चीफ पहले होगा, उसके बाद क्रॉस होगा, तब आर्ग्यूमेंट होगा, तो मैटर अल्टीमेटली कंक्लूशन स्टेज में आ सकता है, बिकॉज ट्रायल से ही मैटर एक्चुअली शुरू होता है। सो ऑर्डर 16 प्रोवाइड्स फॉर समनिंग एंड अटेंडेंस ऑफ विटनेस। तो पर्टिकुलर ऑर्डर 16 क्या कहलाता है, इट टॉक्स अबाउट समनिंग एंड अटेंडेंस ऑफ विटनेस एंड अटेंडेंस ऑफ विटनेस, राइट। ऑर्डर 16 ए इज ऑल अबाउट समनिंग ऑफ विटनेस डिटेन्ड इन प्रिजन, ऑर्डर 16 ए, राइट। ऑर्डर 17 विल डील अबाउट एडजॉर्नमेंट, दिस इज अ सेपरेट पार्ट, एंड ऑर्डर 18 मेक्स प्रोविजन फॉर एग्जामिनेशन ऑफ विटनेस, दैट्स इंपॉर्टेंट, एग्जामिनेशन ऑफ विटनेस। सो ये है फ्लो चार्ट, ऑर्डर 16 समनिंग एंड अटेंडेंस ऑफ विटनेस, सेक्शन 30 to 32, and order 16 to 18 actually contains the provisions for summoning, attending, and examination of witness. Order 16 solely talks about summoning and attendance of witness. Order 16 is all about the detained persons. Usko maan lo summons bheja hai, to tab lagega. And order 18 will speak about this examination of witness. Bachche log, please isko note down kar lo. This is the actual scenario. Kon kon kya provisions, kon kon kya deal karta hai. Okay. Now coming to first order 16, in order 16 rule 1, एक मिनट मुझे टाइम दो, थोड़ा इरेज करने दो नीचे का पार्ट, यस, ऑर्डर 16, Order 16, Rule 1 is all about summoning to witness. See, sub rule 1 of Rule 1 requires the parties to the suit to submit a list of witness. इसका मतलब क्या है? एक list of witness बनाना चाहिए. किसको? Either parties, plaintiff or defendant. Trial शुरू होने का आगे ये list of witness आपको तैयारी करना होगा. Obviously the advocate will guide the plaintiff कि आपका side से कौन कौन गवाही देना चाहता है, वो मुझे आप list बना के दो. So it is the advocate who under the instruction of the parties will prepare the list of witness whom they propose to call either to give evidence और टू प्रोड्यूस एनी डॉक्यूमेंट. तो विटनेस को तो आप बुलाओगे किस लिए? एक हो सकता है मान लो एविडेंस देने के लिए, कोई बात नहीं है, टू गिव एविडेंस. एक हो सकता है फॉर एनी डॉक्यूमेंट प्रोडक्शन, जिसके पास वो डॉक्यूमेंट है, ठीक है. तो टू गिव एविडेंस और टू प्रोड्यूस डॉक्यूमेंट एंड टू ऑब्टेन समन फॉर देयर अटेंडेंस इन कोर्ट. So such list must be filed on or before such date as the court may appoint, but not later than 15 days. From the date of issue frame. तो ये जो summons court भेजेगा,
ये कब भेजेगा? देखो जब इशू फ्रेम होता है, जब इशू फ्रेम हो जाता है, इशू फ्रेम होने से 15 दिन का अंदर, 15 डेज का अंदर पूरा का पूरा तैयारी होना चाहिए। सो सच लिस्ट मस्ट बी फाइल, 15 दिन का अंदर इशू फ्रेम होने से 15 दिन का अंदर लिस्ट आपको सबमिट करना है। अच्छा ये लिस्ट कौन भेजेगा सर, प्लेंटिफ या डिफेंडेंट? सो अल्टीमेटली द कंक्लूशन इज ऑनर बिफोर सच डेट एज द कोर्ट में अपॉइंट एंड नॉट लेटर देन 15 डेज आफ्टर द डेट ऑन व्हिच द इश्यूज आर फ्रेम्ड और सेटल्ड द पार्टीज हु आर प्रेजेंट इन द कोर्ट मे सबमिट द लिस्ट ऑफ विटनेस हु दे प्रोपोज टू कॉल एज अ विटनेस। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट ऑर्डर 16 रूल 1 में है। सो नेक्स्ट पॉइंट इज सेइंग व्हाट इज द ऑब्जेक्ट ऑफ ऑर्डर 16 रूल 1। द ऑब्जेक्ट अंडरलाइंग दिस प्रोविजन, द ऑब्जेक्ट अंडरलाइंग दिस प्रोविजन इज टू गिव नोटिस टू अ पार्टी। सो द ऑब्जेक्ट अंडरलाइंग दिस प्रोविजन इज टू गिव नोटिस टू अ पार्टी फॉर व्हाट, दैट देयर इज अ केस गोइंग ऑन, देयर इज अ केस गोइंग ऑन एंड प्लीज कम टू सपोर्ट माई क्लेम, प्लीज कम टू सपोर्ट माई क्लेम। सो द ऑब्जेक्ट अंडरलाइंग दिस प्रोविजन इज टू गिव नोटिस टू अ पार्टी अबाउट द विटनेस हु हैज अ एडवर्सरी इज टू एग्जामिन द केस दैट ही कुड बी इन अ पोजिशन टू नो द नेचर ऑफ एविडेंस इन द एविडेंस ही हैज टू मेट। समझ, एक वर्ड सब समझ लो, मान लो आई एम द प्लेंटिफ एंड सपोज मिस्टर एक्स इज द डिफेंडेंट, मुझे मिस्टर वाई, मिस्टर पी, मिस्टर के को बुलाना है। सपोज आई एम मिस्टर एक्स, आई एम द प्लेंटिफ, और मेरा केस में आई वॉन्ट टू कॉल एज अ विटनेस मिस्टर वाई पी, सॉरी मिस्टर वाई आर टी एस, इसको मैं बुलाना चाहता हूं कोर्ट में। सो ये प्रोविजंस का ऑब्जेक्ट ये है, आप इसको बुलाना चाहते हो, इसके लिए आप क्या फाइल करोगे कोर्ट में? यू विल फाइल अ लिस्ट, लिस्ट ऑफ विटनेस आप फाइल करोगे। ये लिस्ट का कॉपी तो आप कोर्ट में फाइल करते हो, उसके साथ साथ दूसरे पार्टी को भी आपको ये नोटिस देना चाहिए हुम यू आर कॉलिंग, बिकॉज द डिफेंडेंट कैन ऑल्सो टेक द डिफेंस एज पर दैट। सो अचानक आप सरप्राइज में, मान लो किसी को कोर्ट में विटनेस का हिसाब से पेश किया, तो डिफेंडेंट तुरंत उस विटनेस को ऑब्जेक्शन करेगा, ऑब्जेक्शन मे लॉर्ड, ऑब्जेक्शन योर ऑनर, देयर वॉज नो नोटिस प्रीवियसली दिस विटनेस वॉज कॉल्ड, बिकॉज व्हाट हैपेंस, देयर इज अ प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस अंडरलाइंग दिस प्रोविजन, एनी वन हुम यू आर कॉलिंग, बट फॉर दैट यू हैव टू गिव नोटिस टू द कोर्ट एंड ऑल्सो टू द अदर पार्टी। ओके, सो ordinarily it is for the parties to move to the court to issue summon to witness, obviously summons aapko lena hai, you have to obtain summons, court aapko summon nahi dega, aapko summon lena hai, obtain karna hai, iske liye aapko application file karna hai, and rule 1a enables to bring any witness to give evidence or to produce document without applying for summon। abhi order 16 rule 1a ka baat bol raha hu, rule 1a is exception of order 16 रूल वन, ऑर्डर 16 रूल 1 का एक्सेप्शन है रूल 1A। इसमें क्या बोल रहा है, समन इज नॉट रिक्वायर्ड, आप विटनेस को ले आ सकते हो, बट उसके लिए भी आपको कुछ रीजन दिया है। देखो आप पढ़ो ऑर्डर 16 रूल 1 का सब रूल 3 पढ़ो, इसमें क्या लिखा, द कोर्ट में फॉर रीजन टू बी रिकॉर्डेड, द कोर्ट में कोर्ट रीजन रिकॉर्ड करेगा, परमिट अ पार्टी टू कॉल, परमिट अ पार्टी टू कॉल वेदर बाय समनिंग, वेदर बोला हो सकता है बाय समनिंग थ्रू कोर्ट और अदरवाइज एनी विटनेस अदर देन दोस हु आर इन द लिस्ट। तो लिस्ट आपने फाइल कर दिया, लिस्ट का बाहर आप एक आदमी को विटनेस हिसाब से बुलाना चाहते हो, बट उसका नाम आपने लिस्ट में पहले नहीं दिया, राइट? यस, यू कैन डू दैट, कोर्ट इसके ऊपर डिस्क्रिप्शन नहीं लगा सकता है, ये एक्सेप्शन है। हाँ, हो सकता है दैट विटनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे आपने वो फिल्म में देखा था ना, जो जॉली एलएलबी पार्ट 2 में, तो लास्ट में जो गवाही दिया था केस में,
तो उसके लिए अदर साइड को नोटिस नहीं दिया था, बिकॉज अदर साइड को नोटिस देता तो उसको मालूम हो जाता और उसका मौत कर देता आराम से, उसको रास्ते में ही उसका मौत हो जाता। अभी कौन उसको खून करेगा वो अलग बात है, कौन उसको मर्डर करेगा, क्या कौन उसको मरेगा, विटनेस को कोर्ट में ले आना चाहिए, बिकॉज दैट वॉज एक्चुअल विटनेस जिसके लिए वो अल्टीमेट केस सॉल्व हुआ था, जो फिल्म में दिया था, जो फाइनल जो विटनेस था, याद करो एक विटनेस था। तो वही टाइप का ही इधर भी मैटर चलता है क्या, जब रूल 1A बोल रहा है प्रोडक्शन ऑफ विटनेस विदाउट समन्स, तो कुछ कुछ एक्सेप्शन कारण में आप मान लो कोर्ट को सफिशियंट कॉज दिखाया, क्या दिस द रीजन व्हाई आई हैव नॉट पुट दैट नेम ऑफ द पर्सन इन द लिस्ट, दिस इज फॉर सच एंड सच रीजन, तो इफ यू कैन सेटिस्फाई टू द कोर्ट देन इवन यू कैन ऑल्सो प्रोड्यूस एनी विटनेस विदाउट समन अंडर ऑर्डर 16 रूल 1A। आई थिंक इट्स क्लियर नाउ, राइट? ऑर्डर 16 रूल 1A इज डन। नाउ कमिंग टू कंटेंट्स ऑफ समन, प्लीज आई रिक्वेस्ट ऑल द स्टूडेंट्स टू राइट दिस ऑल दिस थिंग्स, जो जो मैंने अभी लिखा है देख लो, ठीक है? विल बी डीलिंग विथ कंटेंट्स ऑफ समन, दैट्स इंपॉर्टेंट। दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर बिकॉज दिस कॉलिंग ऑफ विटनेस, समनिंग ऑफ विटनेस इज एक्चुअली कमेंसमेंट ऑफ ट्रायल, इधर से ट्रायल का बातचीत शुरू होता है। आप विटनेस बुलाओगे, आप कोर्ट में एविडेंस दिखाओगे, कि एविडेंस इज द बैकबोन ऑफ जुडिशियल प्रोसीडिंग्स, एंड एविडेंस कैन बी इन फॉर्म डॉक्यूमेंट्स ऑल्सो, एविडेंस कैन बी अ लाइव विटनेस ऑल्सो। सो मैटर एक्चुअली मैटर का जो क्लाइमेक्स इधर से शुरू होता है, फाइन? जब तक ट्रायल शुरू नहीं होता है, इसका मतलब आपका मैटर में अभी तक, देखो जब कोर्ट इशू फ्रेम कर देता है, देखो कोर्ट का माइंड बहुत सारा केस में है, ट्राई टू अंडरस्टैंड, आई एम ऑल्सो स्पीकिंग टू अदर स्टूडेंट्स ऑल्सो हियर, दोज हू आर इन लाइफ। सो व्हाट आई एम सेइंग, कोर्ट का माइंड तब लगता है केस में जब कोर्ट इशू फ्रेम करता है। देखो इशू फ्रेम कर दिया, इसका मतलब कोर्ट ने दिमाग लगाया, प्लेन को भी पढ़ा, डिफेंडेंट का डिफेंस भी, जो रिटर्न स्टेटमेंट वो भी पढ़ा, दोनों का एलिगेशन, दोनों का डिनायल सुन के तब कोर्ट इशू फ्रेम करता है, और इशू फ्रेम करने के बाद इशू सेटल होता है, तो उसका मतलब उसका जब डेट होता है, मतलब जिस दिन इशू फ्रेम हुआ था उससे लेके 15 दिन का अंदर लिस्ट ऑफ विटनेस सबमिट करना होता है, क्योंकि अभी मैटर ट्रायल में जाएगा, तभी एविडेंस का स्टेज शुरू होगा, तो तभी समनिंग एंड अटेंडेंस ऑफ विटनेस कम्स इनटू प्ले। बात समझ में आया ना? राइट। सो कंटेंट्स ऑफ समन वेरी इंपॉर्टेंट, लिखते जाओ कंटेंट्स ऑफ समन, कंटेंट्स ऑफ समन। ओके, सो कंटेंट्स ऑफ समन एक्चुअली आपका कौन सा रूल में दिया, आपको मैं अभी क्लियर कर लेता हूं, जस्ट अ सेकंड। रूल फाइव, रीड रूल फाइव ऑफ ऑर्डर 16। रूल फाइव, सी एवरी समन विच इज इशूड टू अ विटनेस शुड कंटेन द फॉलोइंग पर्टिकुलर्स, कौन सा पर्टिकुलर्स, टाइम प्लेस एट विच ही इज रिक्वायर्ड टू अटेंड। भाई कहाँ, कौन सा कोर्ट में कब आना है, तो ये तो क्लियर करना है, नहीं तो विटनेस कैसे आएगा। पर्पस ऑफ द अटेंडेंस ये भी देना चाहिए, किस लिए बोल रहा है, पर्पस ऑफ अटेंडेंस। अभी कोर्ट का जब समन आएगा तो कुछ लोग मतलब ऐसा भी हो सकता है थोड़ा घबरा जाएगा, भाई कोर्ट का समन है, नॉट टू गो, तो ये गलत काम है, क्योंकि नहीं आने से, समन रिसीव करके नहीं आने से ये थोड़ा अंजम और भी बुरा हो जाता है, वो बाद में बोलता हूँ कैसे बुरा, what can be the consequences if after duly receiving the summon the witness has not appeared for either parties। तो purpose of evidence किस लिए, for giving evidence और production of documents। ये भी मान लो कोई document उसके पास है, उसको produce करने के लिए court बोल रहा है, उसको बुलाओ,
तीन नंबर पॉइंट, द डॉक्यूमेंट, द डॉक्यूमेंट विच ही इज विच इज कॉल्ड, विच इज कॉल्ड अपॉन टू प्रोड्यूस, टू प्रोड्यूस शुड बी डिस्क्राइब्ड विद रीजनेबल एक्यूरेसी, शुड बी डिस्क्राइब्ड विथ रीजनेबल एक्यूरेसी। देखो ये सब कारण हो सकते हैं, सॉरी समन्स का जो कंटेंट्स, अभी किसी को समन आप भेज रहे हो तो आपको समन्स का पूरा आपको डिटेल्स, टाइम, प्लेस, कौन सा कोर्ट, पर्पस ऑफ समन, किस लिए डिलीवरी किया, कौन सा एविडेंस, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स उसको दिखाना है, सो दैट शुड बी वेरी क्लियर। ओके, सर्विस ऑफ समन इज डीलिंग विद रूल 8। चलो कमिंग टू रूल 8, ओके रूल 8, रूल 8 इज ऑल अबाउट सर्विस ऑफ समन। देखो जो जो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस आपका क्वेश्चंस आ सकते हैं वही मैं ज्यादा से ज्यादा डील कर रहा हूं, सर्विस ऑफ समन। देखो सर्विस ऑफ समन और सर्विस ऑफ समन इन केस ऑफ पार्टीज, जो समन्स पहले मैंने बोला था ऑर्डर 5 में, बहुत ही सिमिलरिटी आपको मिलेगा, कॉमन थिंग्स मिलेगा। इसमें भी वो रजिस्टर्ड पोस्ट, एक्नॉलेजमेंट ड्यू, इधर में अभी भी आपका पोस्टल सर्विस चलेगा, पर्सनल सर्विस चलेगा, जो आपने ऑलरेडी किया था, जो मेरा पिछला लेक्चर ठीक से देखेगा उसको ये सर्विस ऑफ समन भी एक चुटकी से क्लियर हो जाएगा। सो सर्विस ऑफ समन, एवरी समन टू अ विटनेस शुड बी सर्व्ड एज नियरली एज मे बी इन द सेम मैनर, सेम मैनर, सेम मैनर, व्हाट सेड, सेम मैनर एज प्रोवाइडेड, एज प्रोवाइडेड, सेम मैनर एज प्रोवाइडेड अंडर ऑर्डर 5, अंडर ऑर्डर 5। सो इट शुड गिव अ रीजनेबल टाइम टू अ विटनेस फॉर प्रिपरेशन एंड फॉर ट्रेवलिंग टू द प्लेस एट विच इज अटेंडेंस इज रिक्वायर्ड। तो समय देना चाहिए, आप एक विटनेस को बुलाया और वो कल ही नहीं आ सकता है, मान लो लखनऊ में केस चल रहा है और दिल्ली में विटनेस है, तो उसको तो टाइम तो दो, उसका ट्रेवलिंग अलाउंसेस, एक्सपेंसेस, सब कुछ आपको देना पड़ेगा, ईच एंड एवरीथिंग, बिकॉज द विटनेस इज कमिंग फॉर योर सपोर्ट ऑफ योर क्लेम, फॉर द सपोर्ट ऑफ योर केस, नॉट फॉर हिज ओन पर्पस। तो सर्विस ऑफ समन के लिए थोड़ा रीजनेबल टाइम तो देना होगा, फर्स्ट पॉइंट रीजनेबल टाइम, रीजनेबल टाइम देना होगा, ट्रैवलिंग कॉस्ट भी देना पड़ेगा आपको। ओके, एंड रूल 7A इज टॉकिंग अबाउट, 7A का जो रूल है, रूल 7A लिखते जाओ, जो जो रूल इज टॉकिंग अबाउट पर्सनल सर्विस, पर्सनल और डायरेक्ट सर्विस, आप डायरेक्ट भी दे सकते हो, आस पास रहता है विटनेस तो आप डायरेक्ट सर्विस दे सकते हो, मेरे लिए प्लीज आ जाना कल कोर्ट में गवाही देने के लिए, सो दैट कैन ऑल्सो बी डन। अभी जो रूल 10, दैट्स वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर, रूल 10 का क्या बात है, चलो आपने देख लिया ये पॉइंट, कमिंग टू रूल 10, एक मिनट, यस रूल 10, दिस इज ऑल अबाउट फेलियर, फेलियर टू कंप्लाई, फेलियर टू कंप्लाई, कंप्लाई विथ समन, फेलियर टू कंप्लाई विथ समन। अभी कोर्ट ने आपको समन्स, कोर्ट ने समन्स इशू किया, समन्स आपके पास चला गया, मान लो मिस्टर एक्स वर्सेस मिस्टर वाई का केस चल रहा है और मिस्टर एक्स ने समन्स के लिए अप्लाई किया, कोर्ट ने उसका एप्लीकेशन ग्रैंड कर दिया और समन्स भी इशू कर दिया, उसका हिसाब से थ्रू कोर्ट सर्विस मेरे पास समन्स आया है, व्हाट शुड आई डू टेल मी, एज एज अ लॉ स्टूडेंट काइंडली एडवाइस मी व्हाट शुड आई डू, यस आई शुड कंप्लाई विद द समन, बिकॉज कोर्ट का जब समन है मुझे जाना पड़ेगा, एक्चुअली दैट इज अ बिहेवियर विच इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम अ लॉ अबाइडिंग सिटीजन, जो एक देश का नागरिक है, जो कानून को मानता है, तो उस कानून का मानने से उसको जाना चाहिए।
अभी नहीं गया, फेलियर टू कंप्लाई नहीं गया, अभी इंटेंशनली क्या नेग्लिजेंट का एक्ट था, नेग्लिजेंट एक्ट, क्या सचमुच कोई कारण था, गया है। सो रूल 10 का हिसाब से लेट अस सी व्हाट इट हैज बीन रिटन। द कोर्ट हैज द पावर, कोर्ट का क्या पावर है, कोर्ट हैज द पावर टू एनफोर्स, देखो वर्ड यूज किया एनफोर्स, एनफोर्स एनी पर्सन, एनफोर्स एनी पर्सन टू हुम अ समन हैज बीन इश्यूड, एनफोर्स एनी पर्सन जिसको कोर्ट ने व्हाट समन्स इश्यू किया, राइट, समन्स इश्यू किया। अभी मान लो कोर्ट का एनफोर्समेंट के साथ साथ क्या क्या पावर दिया है, जो सीपीसी में फर्स्ट पावर जो बोला उसके नाम पे वारंट भी इशू कर सकता है, इशू वारंट, इशू वारंट नंबर वन फॉर इस अरेस्ट। देखो सिविल केस में अरेस्ट भी हो सकता है, देखो ये गवाही नहीं देने से, गवाही नहीं देने से, नहीं तो ये भी हो सकता है समन्स ड्यूली सर्व्ड हो गया तभी भी नहीं आ रहा है, सो वारंट इशू हो सकता है उसके नाम पे। नेक्स्ट नंबर टू, अटैच एंड सेल हिज प्रॉपर्टी, अटैच एंड सेल हिज प्रॉपर्टी। इसके साथ साथ मान लो जिसको विटनेस हिसाब से, जिसको विटनेस का हिसाब से कोर्ट ने बुलाया, अभी देखो आई एम द प्लेंटिफ एंड आई एम अप्लाइंग बिफोर द कोर्ट बाय सेइंग दैट दिस विटनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट इन माय केस नंबर वन, इफ दिस विटनेस कम्स एंड मेक स्टेटमेंट्स बिफोर द कोर्ट द केस कैन बी इजीली रिजॉल्व्ड एंड गो इन माय फेवर एंड रिक्वेस्टिंग द कोर्ट दैट द टाइम ऑफ द कोर्ट विल ऑल्सो बी सेव्ड फॉर द पर्पस, कोर्ट का भी टाइम बच जाएगा। ये विटनेस बहुत इंपॉर्टेंट है इन द इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस, इन द इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस इसको आना चाहिए, नहीं तो ये केस 20-25 साल चलेगा। कोर्ट को ऐसा लग गया, कोर्ट का कॉन्साइंस में अपने लगा दिया, कोर्ट उसको बुलाएगा, कैसे भी बुलाएगा, नहीं आया तो कॉन्सिक्वेंस देखो, इशू वारंट फॉर इस अरेस्ट, अटैच एंड सेल इस प्रॉपर्टी, उसका प्रॉपर्टी अटैचमेंट हो सकता है। सीआरपीसी में भी हम लोग अटैचमेंट किया था, याद है, अब नहीं भूल गया, सीआरपीसी में भी अटैचमेंट था, अब सेक्शन 90, 91, 92, 93 पर हो आपको अटैचमेंट मिलेगा एंड सेल हिज प्रॉपर्टी। नेक्स्ट तीन नंबर पॉइंट, इंपोज अ फाइन अपॉन हिम, फाइन अपॉन हिम नॉट एक्सीडिंग कितना, नॉट एक्सीडिंग 500 रुपीज, सॉरी 5, 1 मिनट, नॉट एक्सीडिंग 500 रुपीज, दैट्स क्लियर, ओके। लास्ट बट नॉट द लिस्ट, ये भी हो सकता है जैसे बेल का कंडीशंस था वैसे ही, ऑर्डर हिम टू फर्निश, देखो क्या बोल रहे, ऑर्डर हिम टू फर्निश सिक्योरिटी फॉर हिज अपियरेंस। मान लो एक बार आया, दो बार नहीं आया है, मान लो एक बार आया बट कोर्ट को लग रहा है ये दो बार इसको बोलेगा फिर से नहीं आएगा, कोर्ट सिक्योरिटी भी मांग सकता है। और मान लो डिफॉल्ट किया, नहीं आया, डिफॉल्ट किया, फॉर डिफॉल्ट कोर्ट कैन पुट हिम इनटू सिविल प्रिजन, उसको प्रिजन में भी डाल सकते हैं, सिविल प्रिजन। सो रूल 10 एक्चुअली सेज अबाउट द कंसिक्वेंसेस ऑफ नॉन अपियरेंस ऑफ विटनेस। तो ये इतना जो बात मैंने बोला ये पूरा का पूरा नॉन अपियरेंस ऑफ विटनेस ये पूरा का पूरा कारण नॉन अपियरेंस ऑफ विटनेस। So, I am just reading and you try to understand. Rule 10 enumerates consequence for non-appearance by a party in spite of service of summons. Service of summons diya hai but witness nahi aaya. It states that where a person to whom
a summon has been issued either to attend to give evidence or to produce document, to give evidence or to produce document, fails to comply with such summon without a proper lawful excuse, बिना कोई कारण से, कोई लीगल कोई कारण नहीं है, उसका कोई लॉफुल एक्सक्यूज भी नहीं है, और इंटेंशनली अवॉइड सर्विस ऑफ समन, जानबूझ के सर्विस ऑफ समन नहीं ले रहा है, द कोर्ट में इश्यू अ प्रोक्लेमेशन। ये तो अपर्ट हो गया, ये तो पावर्स दिया है, इन्फोर्स कैसा कर सकता है, जब नहीं आ रहा है तो ये कर सकता है, जब नहीं आ रहा है, ये जो मैंने बोला ये अंतिम, ये लास्ट में ये सब चीज आता है, बट इसके आगे भी थोड़ा बहुत कुछ प्रोसेस होता है प्रोक्लेमेशन जैसे। चलो थोड़ा ये भी लिख लेते हैं, व्हाट इज प्रोक्लेमेशन एक्चुअली। सो विदाउट लॉफुल एक्सरसाइज, मान लो कोई वीटनेस विदाउट लॉफुल एक्सक्यूज और इंटेंशनली अवॉइड्स समन, समन नहीं ले रहा है, इंटेंशनली अवॉइड कर रहा है, तो क्या हो सकता है, कोर्ट कैन इशू प्रोक्लेमेशन, कोर्ट कैन इशू प्रोक्लेमेशन रिक्वायरिंग हिम टू अटेंड, रिक्वायरिंग किस लिए, टू अटेंड फॉर द पर्पस जो मेंशन किया, एविडेंस नहीं तो कोई डॉक्यूमेंट्स। सो द कोर्ट में इश्यू अ प्रोक्लेमेशन रिक्वायरिंग हिम टू अटेंड एंड टू गिव एविडेंस और At a time and a place, ये भी mention कर देगा। Proclamation क्या होता है actually? बाहर में जाके उसके नाम पे copy चिपका देगा, क्या आपके नाम पे proclamation issue हो गया? आपने कभी नहीं देखा क्या, जैसे होता है ना alert बोल के, ऐसा होता है ना, कभी कभी देखोगे missing होता है ना, missing type का, कोई मतलब any person जिसके नाम पे कोई missing diary lodge हुआ है, That person is missing from that area. तो उसके नाम पे एक पिक्चर डाल के सब जगह देता है। वैसे कभी देखते हैं ना सावधान, कोई ऐसे इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट ऐसे भी देखोगे, किसी का फोटो भी लगा देते हैं। तो वैसे हिसाब से प्रोक्लेमेशन भी कर सकते हैं, प्रोक्लेमेशन वर्बली हो सकता है, प्रोक्लेमेशन डॉक्यूमेंटेशन भी हो सकता है, सबका जगह में लगा देगा क्या, This person has been called as the witness. This person should appear within this time and date at this court. तो ऐसे proclamation कर देगा तो क्या होगा? आदमी का तो अपना एक what to say? Conscience होता है। नहीं भाई, अभी देखो proclamation कर देगा। तो इसमें क्या है? सब बोलेगा आपके नाम पे court का आदमी आके proclamation कर दिया इस area में। आपको जाना चाहिए। तो automatically what happens? You will go. So these are the ways by which you can enforce the attendance of witness. अभी proclamation भी किया है आपने, नहीं आया तब तो ये attachment आता है, तब आपका property attachment है। तो पहले आएगा proclamation, पहले आपका नाम पे proclamation करेगा, उसके बाद proclamation आपने नहीं माना, कुछ भी बोलने दो, proclaim कर रहा है, announce कर रहा है कि आपको आना है, आपने नहीं आया एज अ विटनेस, तब आपका प्रॉपर्टी अटैचमेंट हो सकता है, ठीक है, तभी नहीं आया तो आपका प्रॉपर्टी सेल भी हो सकता है, तभी नहीं आया तो अरेस्ट भी हो सकता है। सो एक्चुअली फॉर द एंड्स ऑफ जस्टिस सिविल कोर्ट का पावर बहुत वास्ट है, इट कैन एनफोर्स द अटेंडेंस ऑफ विटनेस बाई एनी ऑफ दिस रीजन, By any of this means. So, the court may also issue a warrant for arrest of such person. ये भी बोल दिया. When the person appears, अभी मान लो properties का attachment हो गया, मान लो proclamation हो गया, तब appear किया, तो अलग बात है, उसका witness का जो deposition statements ले लेगा. मान लो proclamation में नहीं आया, तो उसका property attachment होगा, court उसका property का एक attachment order दे देगा, और
अचानक किसी का प्रॉपर्टी जब अटैचमेंट हो जाता है तब कोर्ट इंटरफेयर करता है उस प्रॉपर्टी के ऊपर, तो ऑटोमेटिकली विटनेस को आना चाहिए, आना पड़ेगा भी, क्योंकि जब सर ने, जब देखोगे एक बात है ना, आपका कान खींचो तो आप ऑलरेडी ऑटोमेटिकली आपका सर भी ऐसे झुकेगा, आपका कान खींचो तो आपका सर भी झुकेगा, तो ऑटोमेटिकली जब नहीं आ रहा है, इन दैट केस व्हाट हैपेंस, ऑटोमेटिकली द विटनेस विल अपीयर। तो एनफोर्समेंट का कितना टाइप्स, तो मान लो अटैचमेंट, प्रॉपर्टी का अटैचमेंट कर दिया तब मान लो विटनेस आ गया, तो अटैचमेंट से उसका प्रॉपर्टी क्या करेगा, रिलीज भी कर सकता है। किस लिए रिलीज किया है, बिकॉज आफ्टर अटैचमेंट द विटनेस हैज अपीयर्ड, द विटनेस हैज ड्यूली कंप्लाइड विद द समन, तो प्रॉपर्टी को रिलीज भी हो सकता है। मान लो अटैचमेंट करने का बाद भी नहीं है तो सेल का ऑर्डर दे दिया, अचानक सेल का ऑर्डर दिया है और तब अपीयर किया है, तब सेल का ऑर्डर रिसाइन कर सकता है, रिसाइन कैंसिल भी कर सकता है, इट कैन, द कोर्ट कैन रिसाइन। मान लो सेल भी हो गया, मान लो इसके बाद अरेस्ट होगा, वारंट इशू हो गया, अरेस्ट होगा, मान लो अरेस्ट का दिन बोला यस आई विल कम, तो उसका अरेस्ट जो हुआ है उसको जो सिविल प्रिजन में डाल दिया था उधर से उसको रिलीज भी कर देगा, तो रिलीज भी होता है। सिविल केस में एक्चुअली गवाही एविडेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट, और जो पार्टी एक्चुअली क्लेम कर रहा है कोर्ट में दैट दिस विटनेस, सच एंड सच विटनेस आर वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस केस, दे आर विलफुली नेग्लेक्टिंग द समन्स बिकॉज द एंटायर एविडेंसेस इज लाइंग इन देयर हैंड्स, दे शुड बी कॉल्ड बिफोर द कोर्ट, अदरवाइज द मैटर विल नॉट गेट डिस्पोज्ड, नेवर इट विल गेट डिस्पोज्ड। सो इन द इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस, फॉर द एंड्स ऑफ जस्टिस, फॉर सॉल्विंग द रियल कॉन्ट्रोवर्सी बिटवीन द पार्टीज, फॉर सॉल्विंग द डिस्प्यूट टोटली, द कोर्ट हैज द डिस्क्रेशन टू डू ऑल दिस थिंग्स। ऑर्डर 16A इज ऑल अबाउट वॉट, ऑर्डर 16A इज अटेंडेंस ऑफ विटनेस इन प्रिजन, प्रिजन में भी मान लो कोई विटनेस है तो उसको भी बुला सकते हैं, ऑर्डर 16A इज टॉकिंग अबाउट अटेंडेंस ऑफ विटनेस इन प्रिजन, प्रिजन का भी बात ये बोल दिया है। सो ऑर्डर 16A वॉज एडेड बाई अमेंडमेंट एक्ट 1976 का एक अमेंडमेंट हुआ था, 1976 में एक अमेंडमेंट हुआ था, और ऑर्डर 16A क्यों आया है, बिकॉज एक अमेंडमेंट हुआ था, और वो अमेंडमेंट हुआ था 1976 में। ऑर्डर 16A एडेड बाय द अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1976 प्रोवाइड्स फॉर द अटेंडेंस ऑफ प्रिजनर्स, तो ये एक्चुअली प्रोविजंस डील करता है प्रिजनर, मान लो जो जेल में बैठा है उसको भी कोर्ट, सिविल कोर्ट बुला सकता है फॉर गिविंग एविडेंस। देखो उसके पास तो डॉक्यूमेंट तो नहीं रहेगा, जब एक प्रिजनर जाता है उसके पास कुछ डॉक्यूमेंट रहता है, जेलर सुपरिंटेंडेंट ऑफ जेल सब कुछ ले लेता है, उसके पास एक कोना भी, एक मतलब दो टका भी नहीं रहेगा, तीन टका भी नहीं रहेगा, तो गिविंग एविडेंस, मान लो उसके पास पूरा का पूरा एविडेंस, जानकारी है उस मैटर में, तो उसको भी बुला सकते हैं ऑर्डर 16 के एक हिसाब से, राइट। सो दिस वॉज ऑल अबाउट दिस समनिंग टू द विटनेस फॉर द पर्पज ऑफ अटेंडिंग, फॉर द पर्पज ऑफ अटेंडिंग। ओके, थैंक यू फॉर दिस सेशन नाउ।